हेलो गब्बर शेरो, कैसे हो आप सब। उम्मीद है सब बढ़िया ही होगी। तो आज हम फाइनली काफ़ी बकचोदी और ट्रैवल के बाद पहुंच चुके हैं अपने फाइनल डेस्टिनेशन की ओर। तो गाइस फाइनली हम लोग अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचकर ये रही हमारी गाड़ी। Wait a minute. Who are you? तो भाइयों, यही है वो खजाना जिसकी बात मैं कर रहा था। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और ये हम लोग नदी के किनारे, अब हम लोग खा पी के जाएंगे सीधा वहाँ